हेलो बंधुगण नमस्ते आपण मैंने केमिति अच्छे समस्ते बंधुगण आज ब्लॉग रे आपण मानक स्वागत। केमिति मु जो होटल अच्छी से होटल रेसिपी जो केमिति तैयारी होची चलतो बंधुगण देखिबा केमिति रेसिपी तैयारी होची। प्रथमे हांडी रे चावल बसी देखि परतो बंधुगण देखि परते हांडी रे चावल बसी बिरियानी चावल बंधुगण ये बड़ो स्पेशल रेडी होगा या पर छोटो स्पेशल रेडी कर देखिए बंधुगण ये बार रेडी होगा ये छोटो स्पेशल रेडी रोस्टेड चिकेन मटन सब कुछ है।